अरे बाबा, ये भी कोई जय हुई। वृंदावन में तो राधा रानी की जय दहाड़ कर दी जाती है। तो सारे बोलो, लड्डू 4 कचौड़ी 6, राधा रानी की जय। ना कोई चिंता ना कोई भय, राधा रानी की जय। हम तो हमेशा राधा रानी की जय देते हैं, क्योंकि वास्तविक जो शक्ति है, असली जो बल है, वो तो हमारी राधा रानी की जय में ही है। इसीलिए तो लिखा गया है, काहू के बल भजन को काहू के आचार, काहू के बल भजन को काहू के आचार, व्यास भरोसे कुंवरी के सोवत पांव पसार। यानी कि हम तो श्री जी के आश्रित होकर ब्रजमंडल में पड़े हुए हैं, क्योंकि हमें देखने वाली श्री जी हैं और वही देखेंगी, क्योंकि या के अधीन सदा ही सांवरो, या ब्रिज को सिरताज हमारी माई श्यामा। राधा वल्लभ लाल की जय।